माता तुझे बिल्कुल भी शर्म नहीं आती ना? कल तेरा बोर्ड का प्रैक्टिकल है, कुछ तो पढ़ ले। मम्मी मेरा 118 रोल नंबर है, क्लास में बच्चे हैं 120। अगर वहाँ बैठ के भी शुरू करूंगा ना तब भी 4 बार पढ़ लूंगा। तब भी कुछ तो पढ़ ले। मम्मी यार आप टेंशन मत लो ना, हो जाएगा। कर ले जो करना है। हाँ भाई आकाश, अरे टेंशन तुम लोग लो भाई, और रखो ऐसे नाम। मेरा तो 118 रोल नंबर है, शाम तक वहीं बैठा रहूंगा। दाल भाई बॉल। राज बेटा, आपका प्रैक्टिकल नहीं है कल? है ना आंटी? तो पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हो क्या? आंटी मेरा 118 रोल नंबर है, 3-4 घंटे स्कूल में मिल जाएंगे पढ़ने के लिए। दाल भाई। भाई तेरी तैयारी हो गई क्या प्रैक्टिकल की? डर सा लग रहा है, पता नहीं क्या पूछेंगे। मेरे भाई 118 रोल नंबर है मेरा। पिछले 117 बच्चों से जो मैम पूछेगी उनसे पूछ लूंगा। कुछ नया नहीं पूछने वाले ये लोग, उन्हीं में से घुमा फिरा के पूछेंगे, बकवासबाजी है। रोल नंबर 120, 119 एंड 118, तीनों आ जाइए। प्रैक्टिकल लास्ट रोल नंबर से स्टार्ट हो रहा है। कम ऑन फास्ट।